क्या हाल है मेरे सभी भाइयों के भाइयों में आपका छोटा भाई अकमल खान फिर से मौजूद हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेके। तो भाई इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ आपको, मेरे पास केजेस अवेलेबल हैं जाली के हैंडमेड केजेस होते हैं भाई। ये केजेस अवेलेबल है। चाइना का जितना भी स्टॉक था फैंसी केजेस का वो सब आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है, सब सारे स्टॉक बिक चुका है। अभी हमारे पास केजेस हैं, हर तरह के केजेस हैं, हर साइज़ में। और कोई अपनी पसंद का केजेस भी बनवाना चाहे तो भाई हमें बता सकता है। नंबर है 9917482591। और भाई हमारा जो वर्क है वो होलसेल में, तो कम से कम आपको 10 पीस लेने पड़ेंगे, इससे कम में हम रिटेल नहीं करते। शुक्रिया भाई।